92.7 बिग FM पर नमस्कार। आज के मुख्य समाचारों में बल बुद्धि विद्या के स्वामी संकट मोचन ये कौन भक्ति में डूबा है? न्यूज़पेपर का है आज का। आदमी हुए मशहूर बन के लंगूर। इस विषय पर और प्रकाश डालने के लिए हमारे उछलते संवाददाता प्रकाश हमारे साथ। जी प्रकाश डालिए। रोशनी, आज तक तो सुना था कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, पर अब तो कहना पड़ेगा कि बंदर क्या जाने आदमी की आवाज, क्योंकि चंडीगढ़ में बंदरों के कहर से बचाने वाले लंगूरों की जगह अब आदमियों की डिमांड बढ़ गई है, जो लंगूरों की आवाजें निकालकर बंदरों को डराकर भगा रहे हैं। रोशनी जी प्रकाश, पर इसके लिए असली अंगूर नहीं लंगूर, दोबारा पूछिए। जी प्रकाश, इसके लिए असली लंगूरों का इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा रहा? प्रकाश राजी, तुम्हें पता नहीं, भारत सरकार ने बंदरों को भगाने के लिए लंगूरों के इस्तेमाल पर बैन लगा दिया है। इसलिए यूटी सरकार ने बंदरों को भगाने के लिए ये नया तरीका ढूंढा है, बिल्कुल लंगूर स्टाइल में। रोशनी जी प्रकाश, और इन कैमरामैन चंदू के साथ मैं प्रकाश, यूटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ही। घूम रहा होगा लेडीज कंपार्टमेंट में आया है बड़ा यूटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से।